हेलो दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा हार्ट मर्मरिंग क्या होती है? हृदय का बड़बड़ाना क्या होता है? चलो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताता हूँ हृदय का बड़बड़ाना हार्ट मर्मरिंग होती क्या है बच्चों। हार्ट मर्मरिंग का मतलब होता है हृदय में उपस्थित जो कपाट होते हैं या जो रुधिर कोशिका रुधिर शिराएं होती हैं उनके कारण क्या होता है हार्ट मर्मरिंग उत्पन्न होता है। देखो हार्ट मर्मरिंग होता क्या है, प्रत्येक व्यक्ति में सामान्य जन्म से ही क्या होता है हार्ट मर्मरिंग होती है। हार्ट मर्मरिंग धीरे धीरे अवस्था परिवर्तित अवस्था बढ़ने के साथ उम्र बढ़ने के साथ धीरे धीरे अपना आप बंद हो जाती है। ये हार्ट मर्मरिंग होती क्या है बच्चों से, तेजी से बुखार आना या क्या होता है प्रेगनेंसी स्टेज होती है या हाइपर ब्लड प्रेशर हो जाता है, उसमें क्या होता है हृदय की धड़कन बढ़ जाती है और रुधिर कोशिकाओं को अधिक रक्त का प्रवाह करना पड़ता है। ये एक सामान्य और हानि रहित क्रिया होती है, लेकिन कभी क्षतिग्रस्त हो जाने के कारण हृदय कपाटों के कारण जो हार्ट मर्मरिंग होती है बच्चों वो असामान्य होती है। उसका हमें डॉक्टर के परामर्श के साथ इलाज कराना चाहिए। ऐसी रोचक जानकारी जानने के साथ हमारे लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।